الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس میں ہم اور آپ مسلسل نیکی اور برائی سے متعلق احکام اور مسائل سنتے آ رہے ہیں۔ کل ہم نے برے لوگوں کے ساتھ سلوک کیسا ہو، برے لوگوں کی اصلاح کیسے ہو، برے لوگوں کی اصلاح کیسے کی جائے، اس مسئلے پر گفتگو شروع کی تھی۔ میں نے کل بتایا تھا کہ اسلامی شریعت نے برے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے مختلف احکام ہم اور آپ کو بتائے ہیں، لیکن ان احکام میں سے خاص کسی برائی میں مبتلا انسان کی اصلاح کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس حوالے سے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو کیا بتایا ہے، اس کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے شروع کیا تھا۔ کل دو چیزیں میں نے آپ کے سامنے بتائیں۔ سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ ایک آدمی اگر غلطی کر رہا ہے تو پہلے سکھائیں آپ اس کو، آپ بتائیں اس کو، ضروری نہیں کہ آپ جانتے ہوں تو وہ بھی جانتا ہو، یا ہو سکتا ہے آپ بھی جانتے ہیں وہ بھی جانتا ہے، لیکن شریعت میں یہ کتنی بڑی غلطی ہے یہ نہیں جانتا ہوگا۔ آپ اس آدمی کو سمجھائیں، سکھائیں سب سے پہلے۔ دوسرے نمبر پر یہ کہ اگر آدمی جان بوجھ کر کر رہا ہے تو پھر اسلامی شریعت نے انکار منکر کے تین الگ الگ درجے بتائے۔ ہاتھ سے روکنا یعنی اختیار رکھنے والے ہوں، زبان سے روکنا، یا پھر یہ کہ اپنے دل سے اس کا انکار کرنا، یہ تین درجے اور ان کی تفصیلات کل میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ تیسری تعلیم جو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو دیتی ہے کہ کسی برے آدمی کی اصلاح اگر ہم کرنا چاہیں تو اسلام آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ اس سے بات چیت کر کے اسے مدد دینے کی کوشش کریں، برائی سے نکلنے میں اسے مدد دیں۔ دیکھیے ایک بات ہم کو سمجھنی چاہیے کہ مسلمان ہمارا بھائی ہے، یہ ہمارے اپنے بھائی ہیں۔ جیسے کبھی آپ اور آپ کا بھائی دونوں کے دونوں راستے پہ چلے جا رہے ہوں، آپ کا بھائی ذرا کنارے چل رہا ہو، راستے پہ پھسلن ہو یعنی کچھ کیچڑ وغیرہ ہو، بھائی کا پیر پھسل کر وہ پانی میں گڑھے میں گر جائے تو کیا کریں گے آپ؟ گرتے وقت فوراً پکڑیں گے، اگر گر گیا ہے تو اسے کھینچ کر باہر نکالیں گے۔ آپ ایک کوشش کرتے ہیں کہ آپ اپنے بھائی کو بھائی ہی سمجھیں، حالانکہ آپ سنبھل گئے وہ گر گیا ہے۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہی بتایا کہ آپ کو اپنے بھائی کا مددگار بننا چاہیے، نیکی کی راہ میں آپ کو اپنے بھائی کا مددگار بننا چاہیے۔ اب یہ مددگار کیسے بنیں گے آپ؟ آپ اس کی مدد ایسے کریں کہ آپ اس کو پتا کریں کہ کس چیز کی وجہ سے وہ گمراہ ہو رہا ہے، کون سی چیز اسے گنہگار بنا رہی ہے، کس وجہ سے وہ غلطی کر رہا ہے، اور اس غلطی سے نکال لانے میں، اس کے بارے میں اسے پوری طرح سے سمجھانے میں، مطمئن کرنے میں آپ اس کی مدد کریں۔ دیکھیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بڑی بات مومنوں کے بارے میں بیان فرمائی۔ اللہ نے فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر۔ مومن آپس میں ایک دوسرے کے قریبی ہیں، نزدیکی ہیں، دوست ہیں، ایک دوسرے کے خیرخواہ ہیں، اور ایک دوسرے کے معاملات میں ایک دوسرے کی اچھائی کے ذمہ دار ہیں۔ ان کا کام یہ ہے کہ یہ اگر کسی اپنے بھائی کو برائی کرتا ہوا دیکھتے ہیں تو اسے نیکی کی طرف لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کو ہم سمجھنا چاہیں
तो देखिए हम जो है नेकी के रास्ते पे चले जा रहे हैं, हमें इस नेकी के रास्ते से हटाने वाली तीन चीजें, एक तो है शैतान, दूसरी है दुनिया और दुनिया की रंगीनियां, दुनिया की लज्जतें, दुनिया के अंदर पाए जाने वाले बहुत सारी खुशनुमा चीजें, और तीसरी चीज है इंसान का अपना नफ्स। हमें से हर आदमी इन तीरों से लड़ रहा है। इस्लाम हमें बताता है कि हर मुसलमान को इन तीन चीजों से लड़ने में आपकी मदद हासिल होनी चाहिए। मैं तीन दुश्मनों से लड़ रहा हूं, आप मोमिन भाई मेरे मददगार बन जाएंगे, इन तीनों से लड़ने में मैं ताकतवर हो जाऊंगा, मुझे ताकत मिलेगी, मैं अपने नफ्स के खिलाफ भी लड़ूंगा, मैं दुनिया के फितरों के खिलाफ भी लड़ूंगा, मैं शैतान के मकर व फरेब के खिलाफ भी लड़ूंगा। अगर आप मेरे साथ हो जाएं, मैं आपके साथ हो जाऊं, हम दोनों एक दूसरे के साथ चले, मोमिन एक दूसरे के वली और नजदीकी बनकर चले, तो फिर ऐसी सूरत में इन तीनों को शिकस्त देना आसान हो जाएगा। वरना होता क्या है, देखिए हम में से हर आदमी जिसने इस्लाम कबूल किया और होशो हवास के साथ अपने आप को मुसलमान समझता है, हम में से हर आदमी नेक बनना चाहता है, लेकिन होता क्या है, कभी नफ्स से हार जाता है, कभी दुनिया और दुनिया के मामलात से हार जाता है, और कभी शैतान के मकर व फरेब का शिकार होकर हार जाता है। अब एक मुसलमान इन तीनों के मुकाबले में कमजोर पड़ रहा है तो दूसरे मुसलमान की जिम्मेदारी है कि वो उसकी ताकत बन जाए, वो उसकी कुव्वत बन जाए, वो उसका सहारा बन जाए। और ये कैसे होगा, ये होगा इस तरह के हम और आप एक दूसरे के साथ चलने का सलीका सीखें। वो होगा कैसे, बातचीत करें, उसके साथ बैठें और बैठकर उसके साथ समझें कि उसे कौन सी चीज गलती की तरफ लेकर जा रही, कौन सी चीज उसे गुमराही की तरफ लेकर जा रही, उसको आप नजदीकी के साथ बैठकर संभालने की कोशिश करें। हमारे समाज में यह मामला नहीं है। मैं उसकी एक मिसाल दूं, कोई आदमी गलती कर बैठा, बड़ा काम, कोई बड़ी गलती, बड़ा गुनाह कर बैठा, हम में से हर कोई उसको बुरा समझता भी है और बुरा कहता भी है, लेकिन हम में से कितने हैं कि उससे वो गलती क्यों सरजद हुई, क्यों इस रास्ते पे गया, उसको जाकर समझकर उसे उस रास्ते से वापस लाने की कोशिश करते हैं। हम और आप देख सकते हैं समाज में हमारे सामने गलतकार लोग, हर किस्म की गलतियां करने वाले हैं, जितने बड़े गुनाह हैं, कोई ना कोई चंद लोग फुला गुनाह में, दूसरे कुछ लोग दूसरे बड़े गुनाह में, तीसरा एक गिरोह तीसरे बड़े गुनाह में, चौथा गिरोह चौथे बड़े गुनाह में मुब्तला है, लेकिन क्यों उस गुनाह का शिकार हो रहा है, कहां वो कमजोर पड़ रहा है, शैतान के सामने, नफ्स के सामने, दुनिया के फितनों के सामने, ये समझकर उसे सहारा देकर लाने की कोशिश हमारी जिंदगी में नहीं, हमारी और आपकी जिंदगी का एक बड़ा मसला ये है कि हम नेकी की राह में मददगार नहीं बन पाते हैं, लेकिन बुराई कर लेने के बाद मजम्मत करने, बुराई करने, उसके बारे में कमेंट पास करने में बहुत तागे रहते हैं। ये इस्लामी शरीयत का मिजाज नहीं है, ये मुसलमानों का तरीका नहीं। तो आदमी को अगर सुधारना है तो इस्लामी शरीयत आपको यह बनती है कि आप उसके वली हैं, करीबी हैं, यअमुरून बिलमारूफ वयनहून अनिल मुनकर, आप अपने भाई को नेकी की राह में हाथ पकड़ कर लेके चलते हैं और बुराई की राह से हाथ पकड़ के खींच के वापस लेकर आते हैं। यह हमारा रवैया होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप कहें तू मेरा दोस्त है कारोबार की हद तक, तू मेरा दोस्त है पड़ोस की हद तक, तू मेरा दोस्त है खेलकूद की हद तक, तू मेरा दोस्त है रास्ते में सलाम दुआ की हद तक। नहीं, ऐसे नहीं चलेगा। हमें यह समझना पड़ेगा कि नेकी की राह में हमें मददगार बनना पड़ेगा और बुराई की राह से उसे खींच कर लाने की कोशिश करनी पड़ेगी। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको एक तीसरा रास्ता ये बताया है, कल दो रास्ते मैंने जिक्र किए, तीसरा रास्ता ये कि आप उसके वली बन जाएं, करीबी बन जाएं, नजदीकी बन जाएं। अल्लाह ने बना दिया है आपको, आप ईमान वाले हैं, वल मुमिनून वल मुमिनात बअदुहुम औलिया उबाद, आप हैं, कोई और नया हवाला जरूरी नहीं, वो मुसलमान है, वो मोमिन है, काफी है, आप उसे अपने साथ लेने की कोशिश करें। ये तीसरा रास्ता है किसी बुरे आदमी की इस्लाह का, जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया बतलाया है। चौथा रास्ता, इस्लामी शरीयत ये कहती है कि आपने खैरकाही के मकसद से उसके नजदीक भी गए, उसे पकड़ कर भी लाए, उसे सही रास्ता भी बताया, जिस सबब से वो गुमराह हो रहा है उससे निकलने का रास्ता भी सुझाया, उसके बावजूद वो गलती कर रहा है, आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई लेकिन वो फिर भी गलती कर रहा है। तो इस्लामी शरीयत यहां कहती है कि चौथा एक रास्ता इस्लाम ने आपको बताया है और वो रास्ता ये है कि उसके अंदर खौफ पैदा करें, उसे डराएं, उसे डराएं। किस बात से डराएं? अगर जो गलती वो कर रहा है उस गलती की कोई दुनियावी सजा हो सकती है जो शरीयत में, उससे डराएं आप, और अगर उसकी कोई शरई सजा है दुनिया के अंदर,
उस सजा से डराएं, और अगर ये दोनों ना हो, आखिरत का जो बुरा अंजाम हो रहा है उससे डराएं आप। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत थी ही क्या? अल्लाह तबारक व तआला ने साफ लफ्जों में कहा, या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नदीरा, हमने आपको गवाह बनाकर और खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। अल्लाह के नबी डराते थे, अल्लाह के नबी डराते थे। अल्लाह ताला ने कुरान में कई मगा मुकाम पे कहा, लियुंदिर, ताकि आप डराएं, वो अंदिर, आप डराएं। अल्लाह ताला ने डराने का हुक्म दिया। हमारे समाज के अंदर ये मामला जो है कि आदमी को डराया जाए कई चीजों से, बुनियादी तौर पर अल्लाह ताला ने डर जो रखा है वो अल्लाह का डर है। अल्लाह के डर के बाद अल्लाह ताला ने नफा और नुकसान के बड़े पैमाने कुरान और सुन्नत में बयान किए हैं। अल्लाह ताला ने सूरह निसा में, पुराने जमाने में, जमाने जाहिलियत के लोग क्या करते थे, अपने बाप की बीवी, मां नहीं, मां के अलावा दूसरी सौतेली मां जो होती थी, बाप की बीवी से निकाह कर लिया करते थे। बाप के इंतकाल के बाद निकाह क्या करते थे, उसे अपनी बीवी बना लेते थे। जमाने जाहिलियत में ऐसा होता था, अपनी मां नहीं, अपने बाप की बीवी यानी सौतेली जो मां होती थी उसको अल्लाह ताला ने उससे रोका। रोका तो क्या, इन्नहु काना फाहिशतन व मक्ता व साअ सबीला। तीन बातें अल्लाह ने इसके बारे में बयान फरमाई, कहा यह बेहयाई है, इंसानी फितरत के खिलाफ है, यह फितरत के खिलाफ। व मक्ता, अल्लाह ताला की नाराजगी का भी सबब है। व साअ सबीला, लोगों के सामने भी बदनामी का सबब है, बुरा रास्ता है। अहले इल्म ने लिखा कि अल्लाह ने एक बुराई से तीन नाहियों से डराया, अल्लाह का डर भी, और यह भी कहा तुम्हारी अपनी फितरत के खिलाफ है यह बात, यह तुम्हें नहीं करनी चाहिए। इंसानी फितरत में अल्लाह ने जो चीज रखी उसका अल्लाह ताला ने इंतजाम किया। इंसान जो गलतियां करता है वो फितरत से आगे जाके करता है, फितरत से बगावत करके करता है। और तीसरी बात का वसा असबीला, रास्ता भी बुरा है कि दुनिया भी ऐसे आदमी को अच्छा नहीं समझती। अल्लाह ताला ने ये तीनों बातें गिनाई। तो अहले इल्म ने लिखा कि आपको यह चाहिए कि आदमी के अंदर वो खौफ पैदा करें। आप मिसाल के तौर पर आदमी को डराएं, देखो अगर यही तुम्हारी रविश रही, मैं बता दूंगा, मैं नहीं तो कोई और बता देगा, लोगों में तुम्हारी इज्जत बाकी नहीं रह जाएगी। अगर यही तुम्हारी सूरत हाल रही तो यकीन करो अल्लाह ने जो फितरत सलीमा दी है वह मर जाएगी, तुम्हारी फितरत सलीमा दब जाएगी, खत्म हो जाएगी, फिर तुम्हें सही और गलत का फर्क नहीं मालूम होगा। इसलिए गलती मत करो, डराएं उसे। और सबसे बढ़कर अल्लाह का डर, अव्वल और आखिर अल्लाह का डर। आप बताएं अल्लाह नाराज होता है इस बात से। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम की यह सिफत बताई कि आप डराने वाले, लोगों को डराते भी हैं। तो आप जो है उसके अंदर खौफ पैदा करें, अव्वल और आखिर अल्लाह का डर, आखिरत में जहन्नम का डर, और उसके साथ साथ दुनिया के अगर नुकसानात हैं, बदनामी है, या फिर ये कि उसकी वजह से जो जाहिरी नुकसानात दुनिया के हो सकते हैं, इन तमाम से आप आगाह करवाएं। कई मरतबा लोगों को यूं भी डराया जाता, तुम ऐसे ही रहे, तुम ऐसे ही रहे तो तुम्हारा आगे कोई अच्छे घराने में रिश्ता नहीं होगा। या यूं आपको डराया जाता, कहा जाता है कि तुम ऐसे ही रहे, तुम्हारा तो छोड़ो सब हो गया, अब तुम्हारे बच्चों का मुस्तकबिल मुतासिर हो जाएगा, लोग तुम्हारी वजह से तुम्हारे बच्चों से दूरी इख्तियार करेंगे, रिश्ता नहीं करेंगे तुम्हारे घर। ये सारे रास्ते इस्लामी शरीयत ने खुले रखे हैं। जो नुकसानात दुनियावी नुकसानात हैं उनको आप दिखाएं, दिखाकर आदमी को बुराई से रोकें। तो ये जो डर पैदा करने वाली बात, इसलिए कि इंसानों के मिजाज अलग अलग हैं, कई तबीयतें इंसानों की ऐसी हैं जो डर ही से सीधे रास्ते पे आती, डर ही के रास्ते से वो सीधे रास्ते पे आती हैं। तो इस्लाह का एक तरीका ये भी है कि आप उस आदमी के अंदर डर पैदा करें, और ये डर जैसे मैंने कहा अव्वल आखिर अल्लाह का डर है, लेकिन उसके बाद अगर दुनिया के मफादात का भी नुकसान हो रहा है आप वो डर भी उसके अंदर पैदा करें। ये भी आदमी के अंदर इस्लाह और सुधार का बड़ा अहम रास्ता, हत्ता कि बच्चों की तरबियत में भी। आप इस्लामी शरीयत ने यह बात बयान की है कि इस्लामी शरीयत के मुताबिक घर के मर्द का अपनी औरतों पर जो है इस किस्म का एक होना चाहिए कि वह सरकश ना हो। डराने का मतलब यह नहीं कि आप जालिम बनकर बैठे रहे अपनी बीवी के सर पे, नहीं, इस्लाम यह नहीं कहता आपको, लेकिन इस्लाम यह कहता है कि आप कवाम बनकर रहे, और कवाम का मतलब यह कि औरत बेराह रो होने या सरकशी करने या इधर उधर जाने के मामले में आपके डर अपने दिल के अंदर रखिए, और आपके बच्चे, आपके जो बच्चे हैं वो इतने ज्यादा बेलगाम ना हो जाएं कि आपका डर भी मर जाए उनके अंदर। ये डर बहुत बड़ी चीज है, इंसानी तबीयतों में सुधार लाने के लिए बड़ा काम ये करता है। तो ये जो है यूं समझिए चौथा रास्ता है कि जिस रास्ते से आप लोगों को बुराई के रास्ते से
नेकी के रास्ते की तरफ ला सकते हैं, लोगों को सुधारने के लिए सिलसिले में मदद ले सकते हैं। और पांचवा रास्ता जो मैं आज जिस पर अपनी गुफ्तगु समेटना चाहूंगा, पांचवा रास्ता बड़ा अहम है और वो है सजा देना। सजा देना, अगर गलती किया है वाकई आदमी और आप साहिब इख्तियार हैं, जैसे हुक्मरान हैं, जैसे हुक्मरान हैं, तो हुक्मरान अगर है तो उसे जो है चाहिए कि हुदूद नाफिज करे, शराब पीने की हद, जिना की हद, कत्ल की हद। आदमी जो गुनाह कर रहा है जिसकी शरई कोई हद है तो हद नाफिज करे। और अगर कोई ऐसा गुनाह, कोई गलती ऐसी करता है जिससे समाज का नुकसान हो रहा है, शरीयत में हद मुतय्यन नहीं, तो उसको ताजीर कहते हैं, ताजीर को नाफिज करे। हुक्मरान अगर है सजाएं नाफिज करे। सुभान अल्लाह, इन सजाओं के नाफिज करने का नुक्स फायदा कितना होगा आपको अंदाजा नहीं। यही बात आप हुक्मरान की नहीं, बाप की भी कहें, बाप की हैसियत से आपको जरूरत पड़े तो बच्चों को जो है सजा देने में पीछे नहीं हटना चाहिए। अलबत्ता सजा के मामले में एक बड़ी अहम बात आपको बताता हूं, हम में की अक्सरियत मां बाप जो है अक्सरियत वो है जो अपने बच्चों को मारते हैं अपना गुस्सा निकालने के लिए। यह गलत है, बच्चे गुस्सा दिलाते हैं लेकिन आप गुस्से में अगर मार रहे हैं तो गुस्से की मार, अगर गुस्सा निकालने के लिए मारते हैं तो गलत है। आप गुस्सा होंगे लेकिन मार वो मारेंगे जो अदब सिखाने वाली हो, दो में बड़ा फर्क है। गुस्सा निकालने वाली मार में और वो मार जिससे आप चाहते हैं कि बच्चे के दिल में डर पैदा हो, मार एक मारी जाती है लेकिन उसका डर ज्यादा बच्चे के अंदर पैदा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप जो है बेतहाशा इतना मारें कि बच्चे को जो है आपका गुस्सा ठंडा हो जाए लेकिन बच्चे की हालत खराब हो जाए, नहीं, ऐसा इस्लाम आपको नहीं कहता। इस्लाम यह कहता अगर आप सजा दे रहे हैं और सजा में भी इस बात का ख्याल रखिए, हत्ता कि अपने गुलाम को तक अगर आप सजा दे रहे हैं, इस्लामी शरीयत कहती है कि आपको यह ख्याल रखना चाहिए कि जितना इख्तियार इन बच्चों पर, इन कमजोरों पर, आपकी बीवी पर, आपके बच्चे पर, आपके गुलाम पर आपको है, अल्लाह ताला आप पर उससे ज्यादा इख्तियार रखता है। सुभान अल्लाह, हजरत अबू मसूद अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हैं, साहबी हैं, वो अपने गुलाम के को बहुत सख्त सुस्त कह रहे थे। पीछे से उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बात सुनी, वो बात क्या थी, कहे कि ऐ अबू मसूद ख्याल रखो, ऐ अबू मसूद ख्याल रखो। बल्कि बाद रिवायतों से मालूम होता है कि हजरत अबू मसूद ने अपने गुलाम को थप्पड़ मार दिया था, तो कहा कि अबू मसूद ख्याल रखो, पलट कर देखा तो अल्लाह के नबी हैं। अल्लाह के नबी ने कहा कि देखो जितना इख्तियार आज गुलाम पे तुम्हें हासिल है, अल्लाह ताला तुम पर इससे कहीं ज्यादा इख्तियार रखता है। मतलब ये कि आज की गलती पर इसको इतना मार रहे हो, तुम भी तो अल्लाह के सामने बहुत सारी गलतियां करते हो, आज अपने इख्तियार को तुम इस्तेमाल कर रहे हो, अल्लाह भी वैसे ही अपने इख्तियार के मुताबिक सजा दे। तो इसलिए मार जो सजा दी जाए, सजा वो होनी चाहिए जो अदब सिखाने वाली हो, जो उसे आइंदा गलती करने से रोकने वाली हो, इसका ख्याल रखना चाहिए। तो जिनका इख्तियार है उनको सजा देनी चाहिए और सजा से लोगों के अंदर बहुत ज्यादा इसलाह होती है। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं तफसील में जाऊं, दो तीन सिर्फ हवाले आपके सामने दे देता हूं जिनसे आप समझिए कि सजाओं से लोगों के अंदर सुधार पैदा होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान फरमाई कि अल्लाह ने जो हद मुतय्यन की है, सजाएं जो मुतय्यन की हैं, वो एक सजा नाफिज करना जमीन में लोगों में, किसी मुजरिम पर एक मरतबा सजा नाफिज करना, ये समाज और मुआशरे के हक में 40 दिन बारिश होने से ज्यादा नफा बख्श है। यानी सूखा पड़ा हुआ हो, कहत पड़ा हुआ हो, 40 दिन तक बारिश अगर आए तो जैसे सारा इलाका लहलहा उठता है, वो जितना फायदा पहुंचाती उससे कहीं ज्यादा फायदा इसमें है कि लोगों को जो है आप अगर जुर्म किए हैं तो वो सजा नाफिज करें। क्यों? इसलिए कि एक मुजरिम को सजा आप देते हैं, समाज के हजार मुजरिम जुर्म से बाज आ जाते हैं, तो जो उनसे नुकसान समाज का हो सकता है हजार लोगों से, वो नुकसान जो है वो खत्म हो जाता है। इस्लामी सजाओं के बारे में कहा जाता है बड़ी सख्त सजाएं, लेकिन आप यकीन रखें इन्हीं सख्त सजाओं के डर से समाज में अमन अमान कायम रहता है। आपको मैं बताऊं, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बहुत बातें कही, जिना के सिलसिले में कहा अगर उसको सजा दी जा रही, संसार किया जा रहा है, वल यशहद अज़ाबहुमा ताइफतुम मिनल मुमिनीन, जब उनको सजा दी जा रही हो जानी और जानिया को, मुसलमानों की एक जमात, मोमिनों की एक जमात को चाहिए कि मौजूद रहे। क्यों ये रहने के लिए कहा? कहा ताकि वो मंजर देखकर पूरे समाज में लोगों को बताएं, जिससे लोगों के अंदर ये डर पैदा हो कि ये गुना बड़ा खतरनाक है। आपको पता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में
ये खातून फातिमा ने चोरी कर ली, बनी मखजूम की खातून फातिमा ने चोरी कर ली, बड़े खानदान की थी। हजरत उसामा को सहाबा ने सिफारिशी बनाकर भेजा, अल्लाह के नबी ने गुस्सा होकर कहा था कि अगर आज के दिन इस फातिमा की जगह फातिमा बिनते मोहम्मद भी होती तो मैं उसका हाथ काट देता। और फिर अल्लाह के नबी ने कहा था कि ये पुराने लोगों की यहूद और नसारा की रविश थी कि शरीफ आदमी चोरी करता तो छोड़ देते और जरा कमजोर समाज का जरा दबा कुचला आदमी चोरी करता तो उस पर हद नाफिज करते, ये इस्लाम में नहीं होगा। हुआ यही, फातिमा मखजूमिया जो खातून थी उसका हाथ काट दिया गया चोरी के जुर्म में। लेकिन आप जानते हैं, आप फातिमा मखजूमिया की सीरत पढ़ के देखें, सलफ सालीन अहले इल्म ने लिखा है कि चोरी के जुर्म में सजा पाने के बाद, हाथ कटवाने के बाद इस औरत का इस्लाम बहुत अच्छा हो गया, यानी वो बड़ी अच्छी मुस्लिमा बन गई और बड़ी अच्छी सच्ची तौबा उसने अल्लाह ताला के सामने कर ली। सजाएं लोगों के अंदर सुधार पैदा करने का काम करती हैं। आप इस बात का यकीन रखें, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको जो सजाएं देने का हुक्म दिया उसके पीछे बड़ी हिकमत है। इसीलिए किसास में कत्ल करने का हुक्म दिया, किसी ने जानबूझकर किसी को मार दिया नाहक, तो इस्लाम ने कहा इस कातिल को किसास में कत्ल किया जाएगा, यानी बदले में उसे भी मारा जाएगा। कुरान में अल्लाह ने उसके बारे में क्या कहा, वलकुम फिल किसास हयातुया उलिल अलबाब, कहा कि अकलमंदो ये जो किसास की सजा इसमें जिंदगी है, कहा इसमें तुम्हें जिंदगी है। क्यों? इसलिए कि सजाएं समाज के सुधारने में मदद देती हैं। फातिमा मखजूमिया जैसी अगर औरतें हैं या ऐसी सजाएं हैं, उससे होगा यह कि खुद सुधरने का मौका मिलेगा। और अगर किसास जैसी सजा है जिसमें आदमी तो खत्म हो जाता है, और ऐसे संसार जैसी सजा है जिसमें आदमी खत्म हो जाता है लेकिन समाज के सुधरने का इम्कान रहेगा, तो बुरे लोगों के सुधारने के सिलसिले में यह पांचवीं तालीम जो इस्लाम ने हमें सिखाई वो ये कि साहिब इख्तियार लोग अपने इख्तियार के मुताबिक, जितना इख्तियार है उतना और शरीयत में जितनी गुंजाइश है उतनी, सजा देने में झिझक महसूस ना करें कि इस सजा से लोगों के सुधार में, लोगों को सही रास्ते पे लाने में बड़ी मदद मिलती है। आज के दर्स में हम लोग अपने आप को यहीं रोक लेते हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को ये जो अहकाम और मसाइल हम सुनते हैं, नेक और बुरे लोग या नेकी के और बुराई से मुतालिक जो अहकाम और मसाइल, इनको समझकर अपनी जिंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।